एक बॉडी बिल्डर शेर जंगल के बीचों बीच दहाड़ता हुआ आया। उसी समय एक बॉडी बिल्डर हाथी भारी कदमों से वहां पहुंचा। दोनों की नजरें मिलीं और दोनों ने एक दूसरे को चुनौती दी। शेर ने छलांग लगाई और हाथी की सूंड पर पंजा मारा। हाथी ने गुस्से में आकर शेर को अपनी सूंड से उठाकर जमीन पर पटका। शेर फिर उठा, हवा में कूदा और हाथी की पीठ पर चढ़ गया। हाथी ने झटका दिया और शेर को जोर से गिरा दिया। शेर और हाथी दोनों थक गए लेकिन हार मानने को तैयार नहीं थे। अचानक आसमान गरजा और बारिश शुरू हो गई। बारिश में दोनों शांत हो गए और एक दूसरे को देखकर मुस्कुराए। फिर दोनों ने एक दूसरे को सलाम किया और जंगल में अपनी अपनी राह चल दिए।